देखिए देखिए मैं फिर से आया चिकन गन में। प्ले करता हूँ। चल लोड हो जा, लोड हो जा, होई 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 होई, लोड हो जा। हो गया। हो इतना बड़ा मैदान। गन बदलता हूँ, इसको मारता हूँ। जनरल खोखो को मार दिया मैंने, उसे इसे भी मार देता हूँ। अरे कहाँ भाग रहा है? अरे क्या है? मार दिया मैंने उसे भी। डिक्कू डिक्कू। मैं कार पर भागता हूँ और किसी का पीछा करता हूँ। रुड्डी है उधर। कहाँ भाग गया? वो है गाड़ी से, वो भी चल रहा है और उसका पीछा करता हूँ। देखिए वो जो कार से लाल का भाग रहा है ना, यही है रुड्डी। ये रहा वो, बहुत तेज गाड़ी चला रहा है। कहाँ भाग गया? मैं उसे खोजता हूँ। रुड्डी का रुड्डी, हाँ वो है। अब वो उतर गया गाड़ी पे से। अरे रुड्डी तो मुझ पर ही वार कर रहा है। रुड्डी को मैंने मार दिया। अरे अब ये मेरा पीछा कर रहा है। मैं अपने गाड़ी पर भागता हूँ। मैं भाग आया, उससे मैं नहीं मराया, पर मेरा लेवल कम हो गया है। मुझे मराने नहीं बुलाई है। रुको, अभी कोई पहले मैं जनरल खोखो को मार देता हूँ। मार दिया रुड्डी। मुझे भी किसी ने मार दिया। वो है एक जनरल खोखो, उसे भी मार दिया। खाली जनरल खोखो मिल रहा। अरे चिकन मैन आया है, उसे भी मार दिया। मैं इस कार पे भागता हूँ। ये देखिए मैं कितना ऊंचा चला गया था। चिकन शोल्डर रुड्डी वुड्डी, चिकन शोल्डर रुड्डी। अरे मैं तो गिर गया। चिकन शोल्डर वहां पे है, मतलब ऊपर नहीं आना है। देखिए, चलिए आ गए फिर से वहीं पे। देखिए मैंने रुड्डी पर वार कर रहा हूँ। क्या है रुड्डी? अरे नीला है, छोड़ देते हैं अब उसे। चलिए अब ये गेम खत्म हुआ, अगले गेम में मिलते हैं। हुई हुई हुई।